Good morning, dear friends. Once again, welcome in the physics lecture. Today we will be once again starting with the basic physics. Now today we will see the relation of force with work. Last lecture we have studied how the force depends on the pressure, normal force per unit area. So if area of cross section is kept constant, and if you are increasing the force, pressure will increase. If you are decreasing the force, pressure will decrease. And in force, there are perpendicular and parallel component. So perpendicular component is only responsible for creating the pressure for that surface. Parallel component will not be taken into account. So yeah, but now we will see work. So when we can say that work is done? When work is said to be done, ये question है। कब हम बोल सकते हैं कि work done? तो उसके लिए requirement one, force होना चाहिए। Number one, force applied and displacement. So if there is a force applied and if there is a displacement, displacement in the direction of force, it's very important. Displacement in the direction of force. Suppose this is a block of mass m. I have applied the force in this direction. And suppose this block has displaced a distance x. Suppose this block has displaced a distance x. Means this part went in this. So displacement direction will be this. Now, while writing, W is स्केलर क्वांटिटी डब्ल्यू क्या है स्केलर क्वांटिटी है उसका ऐसा यूनिट आता है मैंने आपको देखा दिखाया है जूल जूल मतलब न्यूटन मीटर सीजीएस सीजीएस है आपका और तो हो गया इसका ऐसा यूनिट सीजीएस यूनिट उसके बाद में डायमेंशंस ऑफ वर्क डायमेंशन ऑफ वर्क कितना दिया है आपने एम वन एम टू टी माइनस टू दिस आर द डायमेंशंस ऑफ वर्क ऐसा यूनिट सीजीएस यूनिट एंड डायमेंशन तो वर्क डन कैसे लिखते हैं हम लिखते हैं वर्क इज इक्वल टू फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट जनरल लिखते हैं वर्क इज इक्वल टू फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट लेकिन ये इट इज नॉट फिजिबल टू मेक दिस बिकॉज एक्चुअली वर्क इज अ डॉट प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर एफ एंड वेक्टर एक्स बोथ आर डिस्प्लेसमेंट करेक्ट तो एक्चुअली वी हैव टू राइट डब्ल्यू एज मैग्नीट्यूड ऑफ एफ मल्टीप्लाइड बाय मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स इनटू कॉस ऑफ द एंगल बिटवीन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स एंड डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थीटा क्या है एंगल बिटवीन फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट सो आई विल सजेस्ट यू Note this down. क्या हो जाएगा work work हम कब करेंगे when it is said that work is done when the work will be said to be done first of all when there is a force applied second when there is a displacement in the direction of force okay then it will be a positive work is a scalar quantity SI unit joule CJ unit per it is dynamic meter joule is meter meter
dimension of work we have is m1 m2 t minus 2. In general, is law of mass m pe मैंने force लिख दिया है इस direction x direction. तो यहाँ पे अगर मैंने coordinate system लिखा है ना इधर x इधर y तो f x direction में है x भी उसी direction में. तो general formula for work done ये है ये important. इसको होते हैं scalar product. इसको क्या होते हैं इस product को होते हैं scalar product. ये आपको बात है और डॉट प्रोडक्ट क्या होते हैं स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट. ओके समझ गए. W इज इक्वल टू एफ मैग्नीट्यूड ऑफ एफ इनटू मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स इनटू कॉस ऑफ ए मैग्नीट्यूड इज मैग्नीट्यूड ऑफ एफ मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स कॉस थीटा. तो ये बन जाएगा आपका फार्मूला फॉर वर्क डन. आई विल सजेस्ट यू टू पॉज द वीडियो एंड नोट दिस टर्म. बन गया बेटे. अभी क्या करेंगे अभी हम ट्राई करेंगे कि वर्क डन कब पॉजिटिव होता है कब निगेटिव होता है और कब जीरो होता है. वी विल ट्राई टू गेट व्हेन द वर्क डन इज पॉजिटिव निगेटिव एंड जीरो. ओके पॉजिटिव वर्क डन negative work and zero work. Concept of positive work, negative work and zero work. बराबर. तो मैंने आपको formula क्या बताया W is equal to magnitude of F magnitude of X into cos of the angle between them. बराबर. तो W is equal to magnitude of F magnitude of X S भी बोल सकते हो cos of the angle between. तो W will be positive इसके ऊपर डिपेंड करेगा एक cos theta के ऊपर डिपेंड करेगा when cos theta will be positive. ये आपको पहले नहीं समझेगा थोड़ा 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 करके आगे आगे जाएंगे वैसे आपको समझ में आएगा. आई विल एक्सप्लेन यू व्हाट इज दिस. पहले ठीक से इसको देखो. W विल बी नेगेटिव कब नेगेटिव हो जाता है व्हेन cos थीटा विल बी नेगेटिव बराबर एंड W विल बी जीरो. नंबर वन इफ एक तो फोर्स जीरो हो जाएगा दूसरा डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा. ओके और कॉस थीटा जीरो हो जाएगा. समझ गए. तो पहले कॉस थीटा का वैल्यू हम जानने के लिए ट्राई करते हैं. अभी क्या हो जाएगा बेटा थोड़ा थोड़ा जैसा हम आगे जाएंगे वैसा हम थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल उसका थोड़ा थोड़ा बढ़ जाएगा आपके लिए है ना. सब सीखा है आपने लेकिन ये नहीं सीखा फाउंडेशन को पढ़ा तो आपने ये नहीं सीखा होगा 10th क्लास. तो आई विल सजेस्ट यू रिक्वेस्ट यू टू गिव अटेंशन फुल अटेंशन टुवर्ड्स दिस. तो आपको मालूम है ऑल एसेस है ना ऑल स्टूडेंट्स ए ऑफर ऑल students take off. आपको जो जो है वो आप बोल सकते हो और स्टूडेंट्स कुछ भी take off. तो यहाँ पे all STC में ये जो a है और a ही और मतलब all positive quadrant बोलते हैं इसको. first quadrant इसको second quadrant इसको बोलेंगे थर्ड क्वाड्रेंट इसको बोलेंगे फोर्थ क्वाड्रेंट. क्वाड्रेंट वाइज हमने सीखा तो जो ऑल रेशियोज हैं सो इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट ऑल रेशियोज आर पॉजिटिव. फर्स्ट क्वाड्रेंट ऑल रेशियोज आर
secant B sine and cosec positive. साइन का ब्रदर कौन है? कोसेक। उल्टा चलने वाला, साइन पड़ेगा कोसेक नहीं पड़ेगा, साइन खाएगा कोसेक, कोसेक उपवास रखेगा, साइन उपवास करेगा कोसेक खाएगा, उल्टा साइन साइन एकदम पढ़ाई करेगा, ये कोसेक क्या करेगा? वो इधर उधर जाके घूमता रहेगा, हाँ ऐसा सब उल्टा उल्टा से जाएगा। ये सेकंड साइन पॉजिटिव है, लेकिन दोनों भी भाई भाई है ना, तो साइन अपना नाम रखेगा साइन डैश डैश सर ने, तो कोसेक भी अपना नाम रखेगा कोसेक डैश डैश सर। पापा का नाम तो वही रहेगा, ब्रदर ब्रदर बोले उनको, इसलिए ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव, सब जानेंगे। सेकंड थर्ड क्वाड्रेंट में कौन है? दो ब्रदर्स हैं, यहाँ पे टैन टैन है, टैन का कौन है? टैन से सेक ये कॉट कॉट है, टैन का कॉट और सेक का कोसेक, फोर में उस सब्सिडी कॉस एंड सी, ये पॉजिटिव है, तो ये आपको मालूम करना बहुत जरूरी है। तो लॉजिकली उसकी वैल्यू आप लिख सकते। तो अभी क्या होता है, अपन को कौन देख रहे हैं? कॉस। तो कॉस कहा है, या ऑल में आएगा, ऑल में तो सब पॉजिटिव, यहाँ पे ओनली साइन पॉजिटिव, ओनली टैन पॉजिटिव, ओनली कॉस पॉजिटिव, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे वो पॉजिटिव है। इसका मतलब है इस क्वाड्रेंट में और इस क्वाड्रेंट में अपना कॉस नेगेटिव रहेगा, तो इतना करने का जरूरत नहीं, मैं आपको डायरेक्टली उसका वैल्यू देता हूँ। तो इफ क्वाड्रेंट देखो, कॉस जीरो वन है, cos 90 जीरो आएगा और cos 180 cos pi इसको बोलते हैं माइनस वन, ओके cos जीरो वन हो जाएगा, 90 जीरो हो जाएगा और cos pi मतलब 180, ये pi वगैरह क्या है वो भी आपको अभी सिखाऊंगा। सो बिफोर दैट आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, देन वी विल गो फॉर व्हाट इज पाई एंड पाई। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ तक पहले हम कॉस का पूरा कर दें, उसके बाद में आपको पाई पाई बाई टू, थ्री पाई बाई टू, टू पाई, जो आप लोग आपको आई थिंक मैथ्स के लेक्चर में भी पढ़ाया होगा, आई डोंट नो दैट बट मोस्टली आई थिंक, तो वो करेंगे। पहले ये इसको नोट डाउन करो, बाद में हम जाते हैं कब पॉजिटिव कब निगेटिव कब जीरो होता है, वो बाद में मैं आपको एक बड़ा वाला एकदम मस्त एग्जाम्पल बताऊंगा, यू विल गेट टू नो गेट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग। ओके नोट डाउन। चलो बच्चों अभी देखते हैं क्या वैल्यू आता है, वो वैल्यू क्या आता है, क्या पॉजिटिव आता है, क्या निगेटिव आता है, वो देखेंगे। तो पहले लेते हैं, पहले लेते हैं इफ कॉस थीटा इज इक्वल टू जीरो, कॉस थीटा इज इक्वल टू जीरो, कॉस का जीरो आता है और बॉडी डिस्प्लेस हो रही है इस डिरेक्शन, अप्लाइड फोर्सेस इन दिस डिरेक्शन एंड बॉडी इज गेटिंग डिस्प्लेस इन दैट डिरेक्शन, आई डोंट नो बिकॉज ऑफ व्हाट इट इज is zero if number one क्या था force is zero, number two displacement zero है तो भी work done zero आएगा, ये हो गया है। और तीसरा important force and ऐसा बोलते directions of anti-force and displacement, third one
directions of applied force. Applied force को क्या बोलेंगे? F. And displacement x are mutually perpendicular. तो वर्क डन जीरो हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल अभी नहीं दी सबसे करने के बाद एक ही एग्जाम्पल है ना. सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन बिफोर दैट लेट मी अगेन टेल यू वर्क डन जीरो पॉजिटिव और नेगेटिव. पहला कॉस थीटा जीरो आ गया मतलब थीटा 90 आ गया. थीटा 90 मतलब फोर्स ऐसा है डिस्प्लेसमेंट ऐसा है मतलब अप्लाइड फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल है 90 डिग्री. मतलब फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर. तो अगर फोर्स मैंने ऐसे लगाया लेकिन बॉडी उस डायरेक्शन में नहीं जा रही है बॉडी इस डायरेक्शन में जा रही है तो वर्क डन बाय दिस अप्लाइड फोर्स जीरो. हाँ बॉडी उस डायरेक्शन में जा रही है लेकिन वो मैंने जो फोर्स दिया है उसकी वजह से नहीं जा रही है बराबर. तो जो कुछ फोर्स है उसकी वजह से वो आएगा पॉजिटिव वर्क डन. अपने लिए क्या है मैंने फोर्स जो दिया ऐसा दिया बॉडी को लेकिन बॉडी जा रही है इस डायरेक्शन तो वर्क डन बाय दिस फोर्स विल बी जीरो. In that case, we can say that work done by force is zero. Getting my point? अभी जाते हैं work done का positive काम काम क्या है? Positive आएगा if your cos theta is positive. If cos theta is positive. तो पॉजिटिव कब आएगा? मैक्सिमम वैल्यू ऑफ कॉस थीटा 0 टू 1 बराबर. तो 0 टू 1 आएगा तो मेरा डब्ल्यू क्या हो जाएगा? मैग्नीट्यूड ऑफ एफ इनटू मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स. 0 0 भी लेते हैं भी कॉस थीटा वैल्यू लेते हैं पॉजिटिव. तो थीटा अगर मैंने 0 लिया हां कॉस थीटा पॉजिटिव मतलब थीटा 0 टू 90 लेकिन 90 नहीं रहेगा तो थीटा 0 ही थीटा 0 पॉजिटिव आएगा. थीटा 0 cos थीटा 0 मतलब cos 0 कितना आएगा? 1 आएगा. तो यहां पे 1 आएगा तो ये आएगा आप जो लिखते हो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट. इसको बोलते हैं मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वर्क डन. मैक्सिमम तो ये क्या हो जाएगा? Either आपका फोर्स इस डायरेक्शन में है और आपका डिस्प्लेसमेंट भी उसी डायरेक्शन में है सो थीटा बन जाएगा 0 तो वर्क डन बन जाएगा 0. सो इफ द डिस्प्लेसमेंट इज इन द सेम डायरेक्शन एज दैट ऑफ द अप्लाइड फोर्स देन दैट विल बी पॉजिटिव वर्क डन. दूसरी केस में ऐसा भी हो सकता है मैंने बेटा फोर्स ऐसे लगाया है फोर्स बेटा ऐसे लगाया है तो डिस्प्लेसमेंट ऐसा है तो मैं क्या करूंगा? कल आपको मैंने कंपोनेंट निकालना सीखा है इसमें से दो कंपोनेंट निकालना इस केस में इसको बोलता हूं fx और fy. तो fx कितना बन जाएगा? fx बन जाएगा आपका आपका fx बन जाएगा f cos theta और fy बन जाएगा f sin theta. लेकिन fy कैसे है? Fy is perpendicular to x. Therefore, work done by Fy 0. But work done by Fx will not be 0. It will be positive. Negative नहीं है, positive है. समझ गए? तो यही केस यहाँ पे दिखा दिया. यहाँ पे अगर मैंने उसका कंपोनेंट रखा, तो यहाँ पे क्या क्या Fx will be F positive. तो उसी उतने ही कॉम्पोनेंट का फोर्स उस बॉडी के ऊपर अप्लाई होगा. ऊपर का फोर्स होगा वो हम ले लेंगे नहीं क्योंकि बॉडी डिस्प्लेस कर रही है इस डायरेक्शन. समझ गए? सो आई विल सजेस्ट यू नोट दिस डाउन. इसके बाद में जाएंगे हम नेगेटिव का बात. चलो फटाफट नोट डाउन. थर्ड में जाते हैं मतलब यहाँ पे क्या दिखता है? कॉस का वैल्यू अगर पॉजिटिव आ रहा है तो वर्क डन पॉजिटिव. कॉस का वैल्यू अगर जीरो आ रहा है तो वर्क डन जीरो. एफ जीरो है वर्क डन जीरो.
displacement zero is very much zero. For cos theta positive, of course, sky. Okay. Number 3, if cos theta is negative, इसका मतलब क्या है? तो कोई भी दो वेक्टर्स ऐसे लेते हैं और कोई भी दो वेक्टर्स ऐसे लेते हैं, तो ये आपको ध्यान में रिमेम्बर VIMP क्या आपने को रिमेम्बर करना है? रिमेम्बर आप ये ध्यान में रखो, क्या ध्यान में रखो? नंबर 1, इफ दिस टू वेक्टर्स आर पैरेलल, दिस इज कॉल्ड एज पैरेलल, so theta will be zero. सही है? अगर वो ऐसे होता है, एक ऐसा है, दूसरा होता है, उसको बोलते हैं एंटी पैरेलल, क्या बोलते हैं उसको? एंटी पैरेलल. तो theta का कितना बन जाएगा? 180 degree. theta बन जाएगा 180 degree. तो ये बन गए पैरेलल और एंटी. तो cos theta negative कब आएगा? 180 को आएगा. cos by cos theta cos 180 minus. तो if theta is equal to 180, ऐसा ही नहीं 180 ही है, ऐसा नहीं है, थर्ड क्वाड्रेंट में जो जो वैल्यू है उनके लिए वो नेगेटिव है, तो देखने के लिए एंटी पैरेलल. तो इसका मतलब क्या है? W is equal to, और इसके इसके लिए cos theta का वैल्यू कितना आएगा? cos 180 आएगा माइनस, तो मैं लिखूंगा मैग्नीट्यूड ऑफ f मैग्नीट्यूड ऑफ x इनटू माइनस 1, ये बन गया नेगेटिव वर्ड का मतलब आ गया, इसमें तो कुछ नहीं आ गया आपने. तो ये दिखाएंगे प्लीज. तो सपोज मैंने ऐसी एक बॉडी है उसके ऊपर फोर्स अप्लाई किया, यहां बराबर यहां पे फोर्स अप्लाई किया, लेकिन बॉडी का डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो थीटा कितना बन गया? थीटा 180. सो cos 180 माइनस 1 इस केस में वर्क डन नेगेटिव आएगा, योर वर्क डन विल बी नेगेटिव. ओके, गॉट माय पॉइंट? आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, देन विल गो फॉर द नेक्स्ट. बन गया? ठीक है, तो अभी देखते हैं असल में रियल लाइफ में एग्जांपल जो मैंने प्रॉमिस किया था आपको. एग्जांपल तो एग्जांपल ले लो, देयर इज अ बोट, देयर इज अ पुली और बोट है कुछ भी नहीं, सो रेलवे स्टेशन पे काम करने वाला आदमी, मराठी में उसको हमाल बोलते हैं, हमाल मतलब ना दादा, हमाल मींस जे लोग सामान मस्त ते डोक्यावर घेतात आणि लोकांना मदत करतो, हे आपल्या सिस्टीम मध्ये सगळ्यात मोठी माणसं आहेत, हे जे स्वच्छता करतात, जे अशी कामं करतात, बघा आता या लोकांमुळे आपल्याला फार फायदा होतो, सो यांना विसरायचं. ठीक, सो देयर इज वन मॅन हू इज कॅरिंग, नाव आय एम नॉट गुड इनफ इन ड्रॉइंग, तो मी इसको ऐसे लिखता हूँ, लोड. ओके, and man is walking, man is walking, so case 1 happened, case 1 kya, man walking. Abhi kya hua? Stairs pe chal raha, to man kaise jayega? Dekho jab tak ye man, ha, aur humko kya nikalna hai? Work done by ग्रेविटी, तो ग्रेविटेशनल फोर्स कहां पे एक्ट हो जाएगा? तो ग्रेविटेशनल फोर्स इस डायरेक्शन में एक्ट हो जाएगा, ये ग्रेविटेशनल फोर्स. और डिस्प्लेसमेंट कैसा? एक ऐसा और एक ऐसा, बराबर. तो अभी यहां से यहां जाएगा तो क्या हो जाएगा? फोर्स नीचे लग रहा है और आगे आगे जा रहे हैं, मतलब डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में जाएगा, तो 90 डिग्री है, तो वर्क डन बाय द ग्रेविटी विल बी जीरो. तो ये पोर्शन के लिए वर्क डन बाय ग्रेविटी जीरो, तो
नंबर वन के लिए क्या लिखेंगे, वन के लिए वर्क डन बाय, नॉट बाय मैन, आई एम नॉट आस्किंग फॉर अ फोर्स एप्लाइड बाय मैन, वर्क डन बाय ग्रेविटी, वर्क डन बाय ग्रेविटी इज जीरो। अभी देखो सेकेंड टेस्ट में वो यहां से यहां तक तो बॉडी का डिस्प्लेसमेंट हुआ एक्स ऊपर डिरेक्शन में हुआ और एप्लाइड फोर्स नीचे की डिरेक्शन में है, बराबर। अब इसमें क्या है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर एंटी पैरेलल, बराबर। तो अगर एंटी पैरेलल है तो वर्क डन निगेटिव हो जाएगा, तो सेकंड केस में वर्क डन निगेटिव हो जाएगा, वर्क डन विल बी निगेटिव, वर्क डन बाय ग्रेविटी इज निगेटिव, क्योंकि एप्लाइड फोर्स ग्रेविटी नीचे लगा है लेकिन वर्क ऊपर होगा, बराबर। सपोज वो इधर पहुंच गया और फिर से वो इधर से इधर आ गया, तीन नंबर, तो क्या हो जाएगा, अभी उसका डिस्प्लेसमेंट एक्स ऐसा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे बॉडी था वो यहाँ पे आ गया और फोर्स भी उसी डिरेक्शन में है। तो अभी थर्ड केस में आपका आएगा वर्क डन बाय ग्रेविटी टू बी पॉजिटिव, वर्क डन बाय ग्रेविटी कैलकुलेशन बाद में, लेकिन पॉजिटिव आएगा निगेटिव आएगा यहाँ पर आपके लिए इम्पोर्टेंट, ये तो आपने एट नाइन में कभी तो पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो मैंने यहाँ पे लिखा दिया है, आप इसका स्टडी कर सकते। तो फिर से आपको दिखा था एक मैन है वो अपने हेड पे एक लोड कैरी कर रहा है और जा रहा है, समझो ये लोड है तो ऐसे ऐसे जा रहा है। अभी जब वो आदमी ऐसे जा रहा है तो अभी क्या है, फोर्स अप्लाइड बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स डाउन से, लेकिन उसका वो मास का डिस्प्लेसमेंट क्या है, वेट का डिस्प्लेसमेंट क्या है, वो बॉडी का वो इधर, तो इस केस में क्या है, फोर्स नीचे और डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन, तो दे बोथ आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, म्यूचुअली परपेंडिकुलर, सो इफ द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर देन वर्क डन विल बी जीरो। तो इस पोर्शन में जब तक वो स्टेयर करता नहीं तब तक हम क्या बोलेंगे, वर्क डन बाय द ग्रेविटी इज जीरो, स्टेयर चढ़ना चालू किया वर्क डन चालू हो जाएगा आइदर पॉजिटिव या नेगेटिव। तो जब मैन स्टेयर्स को चढ़ते जाता है तो उसका डिस्प्लेसमेंट जाता है अप्लाइड फोर्स नॉट बाय मैन बाय ग्रेविटी, कहाँ है, नीचे, तो ग्रेविटी ट्राई कर रही है उस बॉडी को नीचे लाने के लिए लेकिन मैन उसको लेके ऊपर जा रहा है, मतलब बॉडी का डिस्प्लेसमेंट ऊपर है, फोर्स बॉडी के ऊपर ग्रेविटी का क्या अप्लाई किया वो नीचे, तो फोर्स नीचे डिस्प्लेसमेंट ऊपर, मतलब वो दोनों एक दूसरे को एंटी पैरेलल है, तो एंगल बन जाएगा 180, है ना, तो 180 एंगल बन गया तो वो क्या हो गया, दे आर एंटी पैरेलल, सो cos 180 इज -1, तो वर्क डन बाय ग्रेविटी विल बी निगेटिव। ऑन द अदर हैंड इफ यू आर वॉकिंग एंड कमिंग डाउन द स्टेयर्स, वही अभी ऊपर से दूसरे आदमी का कोई नहीं तो वही लोड उसने बता दिया नहीं मेरे को भी नीचे जाने, ये प्लेटफॉर्म नहीं है दूसरे प्लेटफॉर्म पे ट्रेन आने वाली, तो वही लोड लेके फिर से नीचे जाएगा वो, तो वो लोड लेके वो नीचे चला गया। अभी क्या हो रहा है, ऐसे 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 देखा बॉडी का डिस्प्लेसमेंट, तो बॉडी का डिस्प्लेसमेंट नीचे है, ग्रेविटी का फोर्स कैसे वो भी नीचे, अभी तो वर्क डन बाय ग्रेविटी निकाला, वर्क डन बाय मैन नहीं बोल रहा, इसीलिए मैं बार बार आपको वर्क डन बाय ग्रेविटी, वर्क डन बाय ग्रेविटी बोल के आपको इधर लगता है, तो वर्क डन बाय ग्रेविटी इन दैट केस नाउ फोर्स इज अप्लाइड इन डाउनवर्ड, अप्लाइड फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स, फोर्स ऑफ ग्रेविटी एंड डिस्प्लेसमेंट इज आल्सो दैट इन दैट केस वर्क विल बी सेट टू बी डन, अंडरस्टूड। सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, इसके बाद मैं आपको होमवर्क देता हूँ, वो होमवर्क आपको सॉल्व करना, ओके। चलो तो अभी आप प्रॉब्लम देते हैं, वो प्रॉब्लम आप सॉल्व करो ठीक से, उसका आंसर निकालो। तो प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम इज दैट होमवर्क नंबर वन, कैलकुलेट, हाँ ये कॉमन क्वेश्चन कॉमन, कैलकुलेट वर्क डन बाय अप्लाइड फोर्स, अभी अप्लाइड फोर्स है ना, वर्क डन बाय अप्लाइड, तो वर्क वन
2 न्यूटन, इसको बोलते हैं 30 डिग्री एंड एक्स इज इक्वल टू 2 न्यूटन। हो गया नंबर 1। दूसरा नंबर नंबर 2 दिख रहा है ठीक से? ठीक से चलो। टेन न्यूटन एक्स 2 ओवर 3 2 न्यूटन 2 मीटर। ओवर 4 45 डिग्री 10 मीटर x इज इक्वल टू 2 मीटर। ओवर 5 10 मीटर x इज इक्वल टू 2 मीटर। इस केस में क्या है? ओके ओवर 5 find work done by F1 and F2 separately। यहाँ पे body दिया है आपको ऐसे, body distance हो रहा है इक्वेशन 2 meter, 2 meter F1 is direction, F1 is equal to 2 meter or F2 is equal to 1 meter is the direction. So total force मत निकालो, separately निकालो। F1 के लिए कितना आएगा, separately F2 के लिए कितना है, ये आपको separately निकालना पड़ेगा। ठीक है, एक एक आपको बताते हैं क्या है। पहले केस के लिए आप बोलते हैं इसका component पड़ेगा, एक component इधर आएगा, वो परपेंडिकुलर है तो उस कंपोनेंट का वर्क नहीं है। ये जो कंपोनेंट है f cos theta is 2 cos theta, cos theta को मान लो 2 cos theta, ये पॉजिटिव डिग्री क्या आएगा, इस डायरेक्शन में का पॉजिटिव, यहां पे फोर्स है वो परपेंडिकुलर है इसके, तो बताने का जरूरत नहीं। यहां पे फोर्स इज इन द सेम डायरेक्शन तो भी बताने का जरूरत नहीं। यहां पे फोर्स है टिल्टेड है इसके जैसा, यहां पर 45 डिग्री दिया है, दो कंपोनेंट जाएगा, एक कंपोनेंट इधर जाएगा एक कंपोनेंट इधर, ये कंपोनेंट का वर्क नहीं आएगा, जीरो आएगा क्योंकि वो परपेंडिकुलर डिस्प्लेसमेंट को, ये कंपोनेंट पैरेलल टू द डिस्प्लेसमेंट तो उसका वर्क देन आएगा। ये यहां पर एंटी पैरेलल फोर्स इस डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट उस डायरेक्शन में देख सकते हो, और इधर भी एक पैरेलल एक एंटी पैरेलल। सो आई विल सजेस्ट नोट दिस डाउन, आफ्टर दिस वी विल गो फॉर द नेक्स्ट प्रॉब्लम। हो गया बेटा, अभी तीन और एक प्रॉब्लम नंबर 3। अ बॉडी mass 10 kg is lifted to a height 10 meter from the surface. A body of mass 10 kg is lifted to a height 10 meter from the surface. If applied force F is 20 meter, then calculate
number one, work done by applied force. Second one, work done by gravity. बराबर, तो एक बॉडी है, तो कहां से कहां उसको उठा दिया, बॉडी को, ये सरफेस है, यहां से इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, हां इसको y बोलते हैं, y डायरेक्शन से y बोलते हैं, y is equal to 10 मीटर, तो यहां से बॉडी को 10 मीटर पे रख दिया। तो दो फोर्स थे, एक फोर्स था ये फोर्स ऑफ ग्रेविटी और लिफ्ट करने के लिए फोर्स देना पड़ेगा कि F is equal to 20 न्यूटन बराबर। फोर्स ऑफ ग्रेविटी सपोज फोर्स ऑफ ग्रेविटी इसके ऊपर कितना लगेगा, ऑफ कोर्स हाँ mg वेट ऑफ द बॉडी राइट। तो पहले mg लिखा दो, mg कितना है ना वेट कितना है हमारे बॉडी का, वेट है 10 into 9.8 mg, वेट का फॉर्मूला है mg, तो 98 न्यूटन, ये आएगा फोर्स ऑफ ग्रेविटी। अप्लाइड फोर्स दिया है, अप्लाइड कितना दिया है 20 न्यूटन, और ये है नीचे ये है ऊपर बराबर। तो पहले हम को समझ के लेना पड़ेगा कि पहले क्या है, दैट वर्क डन बाय अप्लाई फोर्स, तो डिस्प्लेसमेंट कितना है वाई और फोर्स भी यहाँ पे, ओके सो डब्ल्यू कितना आएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ एफ मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कॉस जीरो, कितना मैग्नीट्यूड ऑफ एफ कितना है 20, मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कितना है 10 into 1, तो ये आएगा 200 जूल, पॉजिटिव डिग्री आएगा पॉजिटिव, और वर्क डन का ग्रेविटी कैसे रहता है, यहाँ पे दिख रहा है आपको कितना जगह है, सेम राइट, वर्क डन बाय ग्रेविटी, तो ग्रेविटी मतलब तो वो वर्क डन आएगा, फोर्स नीचे जा रहा है, मैग्नीट्यूड ऑफ एफ मैग्नीट्यूड ऑफ वाई इनटू कॉस पर एंटी, फोर्स नीचे है तो वाई ऊपर है, मैग्नीट्यूड ऑफ एफ कितना निकला हमने, ग्रेविटेशनल फोर्स का 98 निकला, तो ये आया ये हो जाएगा 98 मल्टीप्लाइड बाय 10 मल्टीप्लाइड बाय -1, तो ये बनेगा -980 बराबर, बराबर जूल। अभी टोटल वर्क है बाय बोथ ऑफ देम ग्रेविटी प्लस है 200 माइनस 90 बराबर, गेटिंग पॉइंट। सो दिस इज द वे इन व्हिच वी कैन सॉल्व दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स, ओके। तो आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन सो दैट वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाटएवर इट इज देयर। आज मैंने आपको चार पांच प्रॉब्लम दिया है, वो आपको सिंपल में उसको थोड़ा सा देख लेना पड़ेगा, उसको सॉल्व करना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको नोट करो, समझ गए। अभी थोड़ा सा जाते हैं एनर्जी के लिए, तो एनर्जी क्या है, एनर्जी भी अपना वर्क में जितना ही होता है, तो जो हम वर्क करते हैं दैट इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ जी। तो इंपॉर्टेंट क्या लिखेंगे हम अभी, इंपॉर्टेंट वर्क डन इज ऑलवेज स्टोर्ड किसके फॉर्म में, इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल सब कुछ एनर्जी। तो सपोज एनर्जी लिखा, एनर्जी
का ऐसा यूनिट क्या आएगा, ऐसा यूनिट एनर्जी का आएगा जूल, सीजीएस आएगा, और बराबर डायमेंशंस ऑफ एनर्जी क्या आएगा आपका, ऑफ कोर्स यस करेक्ट एब्सोल्युटली, जितना डायमेंशन ऑफ वर्क है उतना ही डायमेंशन ऑफ एनर्जी आएगा। ये तीन चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूरा डायमेंशन ऑफ एनर्जी आएगा। अभी फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक बॉडी है, हाँ उसको यहाँ से यहाँ ले गया, इतना 1 मीटर पे लिफ्ट किया, बराबर सपोज मैंने 2 न्यूटन का फोर्स लगाया, 2 न्यूटन का फोर्स लगाया तो वो हिल जाएगा क्या, वो देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऑलरेडी बॉडी के ऊपर कितना फोर्स है, वेट ऑफ द बॉडी, मतलब यहाँ पे अगर वेट और मास एम है, mg डाउनवर्ड हो जाएगा, तो आई हैव टू अप्लाई ऑफ कोर्स अ फोर्स ग्रेटर देन mg टू लिफ्ट दैट बॉडी और इक्वल टू mg, इसीलिए हम पोटेंशियल एनर्जी एट mg दैट इज mg h, बराबर ये हो गया पोटेंशियल एनर्जी। दूसरा है केमिकल एनर्जी है, बराबर तो केमिकल एनर्जी गेट्स कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, बराबर तो वो एनर्जी के फॉर्म में से एक दूसरे से जाते हैं, लेकिन ये वर्क जो करते हैं वो एनर्जी में कैसे ट्रांसफर होता है, तो वर्क जो होता है, वर्क किसी भी चीज़ को हम अभी मोटर है, मोटर को घुमाने के लिए वर्क डन करना पड़ेगा, मैकेनिकल वर्क डन, तो जो रोटर है उसको घुमाना पड़ेगा, तो इफ आई एम ट्राइंग टू मूव दैट रोटर देन वॉट एवर इज द वर्क डन ऑन द रोटर विल बी स्टोर इन द फॉर्म ऑफ वॉट एवर एनर्जी, रोटर अगर मूव कर रहा है तो इट विल जनरेट द इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, सो दिस इज द वे इन विच इट कैन बी डन। सो टुडे वी शैल स्टॉप योर स्टूडेंट्स बिकॉज मच मोर थिंग्स यू हैव टू डू, और आपको भी ऐसे अगर कुछ लगते हैं प्रॉब्लम तो आप भी अपने से कुछ बना के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। अगले लेक्चर के लिए ये आपका इंपॉर्टेंट है जो हमने होमवर्क दिया है, दैट ऑल होमवर्क इज सपोज टू बी डन केयरफुली, फॉर एनी क्वेरीज any problems you are always welcome, okay, you may ask your doubts and query. Tomorrow again we will meet with work and energy and power, till that stay home, stay safe and stay tuned with physics, thanks a lot, happy learning, bye bye.